कल भाई के क्रिकेट खेलने पर जब उसकी बॉल पड़ोस वाली आंटी के घर गिर गई तो उसके सारे दोस्तों ने मना कर दिया। वो बोले अगर बॉल मांग ली ना तो आंटी डंडे से मारेगी। पर मेरा भाई अलग से ही शेर बन रहा था। चुपके से दीवार टापकर जब वो बॉल उठाने लगा तो अपने दोस्तों से पूछने लगा कि आम खाओगे। इधर आंटी के पेड़ पे तो इतने सारे आम लगे हैं। आम के लालच में आके उसके दोस्तों ने हाँ कर तो दी, लेकिन 2 आम तोड़ने के बाद आंटी ने अपना कुत्ता खोल दिया। फिर घर से आवाज आई कौन चोर आ गया। कुत्ते की आवाज सुनकर जब वो दीवार टापने लगा तभी उधर से आंटी आ गई और मेरे भाई को अपने पास रख लिया। उसके रोने की आवाज सुनकर उसके दोस्त हमारे पास आ गए। मम्मी फटाफट से वहाँ भाग कर गई और आंटी से लड़ने लग गई कि एक आम के पीछे ऐसे बच्चे की जान लोगे, कल इसके दुगने ला दूंगी। अब जो मम्मी ने आम मंगवाए थे उसमें से एक का मैंने आम की पेस्ट बना के शक्कर डाल के 1 दिन धूप में सुखा के आम पापड़ बनाया।